गाइस तो अभी है ना यहाँ पे हिमाचल में मनाली का हाल देखो आप, इतनी ज़्यादा ठंडी है। ये देखो, ऐसे मानोगे नहीं, -11, -11 का टेम्परेचर अभी, और जो हालत ख़राब है इतना। यहाँ पे देखो धुआं अभी, ये देखो, थोड़ी सी भी बात करें तो इतना मुंह से धुआं निकल रहा है, और सरवाइव करना इतना ज़्यादा मुश्किल हो रहा है, लेकिन इतना मज़ा आ रहा है। वी आर वेटिंग फॉर द फर्स्ट स्नो, और बाहर शायद स्नो चालू है। हम ज़रूर देखेंगे बहुत जल्दी। मिलते रहे और देखते रहे बिग टाइगर।